घबराता हूँ उनके लिए, उस राक्षस सम्राट के जाल में अकेली, लाचार। सीता को तुम निर्बल ना समझो मेरे भाई। उसके पास वो पराक्रम है जो हर औरत का गहना है, एक दिव्य नारी शक्ति। एक बच्चे से किसी देवी का नाम पूछो तो उसके मुख से केवल एक शब्द निकलेगा, माँ। इस पूरे ब्रह्मांड में बसी हर ऊर्जा की नींव उस एक शब्द में है, जग जननी, हमारी माता। अपने हर जीव को अपने लहराते आंचल की छाल में सुरक्षित किए, जिसे शत्रु को भस्म करने वाली एक दहकती अग्नि बनने में देर नहीं लगती। शक्ति जिसका बल, जिसका प्रतिशोध इस जग को, इस ब्रह्मांड को नष्ट कर दे।